काटना मत। जी हाँ दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आप सभी दिलशान तो बैठिए और हम इस गाड़ी को कबाड़ करने वाले हैं। तो बच्चों, फटाफट लाइक करना ना भूलें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों चलिए, बहुत ही फैंटास्टिक तरीके से कार की हम हवा उड़ाते हैं। तो बच्चों फटाफट लाइक कर दो और वीडियो को सब्सक्राइब कर देना। भाई हम लोग चल चुके हैं अपने मिशन के तरफ और आने वाले हैं हमारे खास इंस्टेंट और अपने गाड़ी को कबाड़ करने में हम थोड़ा सा भी समय नहीं लेंगे। जी हाँ। तो दोस्तों उड़ रही है लैम्बोर्गिनी की हवा। अम्मा इसका होने वाला है खम्मा। जी हाँ दोस्तों, इस लैम्बोर्गिनी को कबाड़ कर देंगे, उड़ाएंगे, तोड़ेंगे, मोड़ेंगे, फोड़ेंगे। तो टिंकू चिंकू पिंकू, तो लाइक करना ना भूलें। और देखो टिंकू इससे लड़े, फिर इससे हम भागेंगे। भाई टिंकू भाई एक लाइक करना जरूर, फिर ठुके इस टिग्गी की कंटेनर तोड़ देंगे। तो फटाक से लाइक कर दो ना टिंकू। तो चलो बच्चे